बिस्मिल्लाह। अल्लाह के नाम से, विद द नेम ऑफ अल्लाह। बाब 24, रेगिस्तान का छुपा हुआ खजाना और अंदर की पोशीदा खूबसूरती। चैप्टर 24, द इनविजिबल ट्रेजर ऑफ द डेजर्ट एंड द ब्यूटी हिडन विदिन। रेगिस्तान में मेरे हाथ से को अब 8वां दिन हो चुका था और जब अपने पानी का आखिरी कतरा पी रहा था तो मैंने ताजिर की कहानी सुनी। It was now the 8th day since I had had my accident in the desert, and I had listened to the story of the merchant as I was drinking the last drop of my water supply. मैंने छोटे शहजादे से कहा, तुम्हारी यादें बहुत प्यारी हैं, लेकिन मैं अभी तक अपना जहाज नहीं ठीक कर पाया हूँ। मेरे पास पीने को अब कुछ नहीं बचा और मैं भी बहुत खुश होता अगर मैं बड़े आराम से साफ पानी के चश्मे की तरफ पैदल चल सकता। I said to the little prince, these memories of yours are very charming, but I have not yet succeeded in repairing my plane. I have nothing more to drink, and I, too, should be very happy if I could walk at my leisure toward a spring of fresh water. मेरी दोस्त लोमड़ी, छोटे शहजादे ने मुझसे कहा, My friend the fox, the little prince said to me. मेरे प्यारे छोटे दोस्त, अब उस बात का लोमड़ी से कोई ताल्लुक नहीं। My little man, this is no longer a matter that has anything to do with the fox. क्यों नहीं? Why not? क्योंकि मैं प्यास से मरने वाला हूँ। Because I'm about to die of thirst. वो मेरी बात की वजह नहीं समझ सका और उसने मुझे जवाब दिया। He did not follow my reasoning and he answered me. किसी दोस्त का होना बहुत अच्छी बात है, चाहे इंसान मरने वाला ही क्यों ना हो। It is good thing to have had a friend, even if one is about to die. मिसाल के तौर पर मैं बहुत खुश हूँ कि लुमड़ी मेरी दोस्त थी। For instance, am very glad to have had a fox as a friend. इसे खतरे का अंदाजा लगाने का तरीका नहीं मालूम। मैंने अपने दिल में कहा, He has no way of guessing the danger. I said to myself, इसे कभी ना भूख लगी है ना प्यास। He has never been either hungry or thirsty. इसे बस थोड़ी सी धूप की जरूरत है। A little sunshine is all he needs. लेकिन उसने मुझे गौर से देखा और मेरी सोच का जवाब दिया। But he looked at me steadily and replied to my thought. मुझे भी प्यास लगी है, आओ एक कुआं ढूंढते हैं। I'm thirsty too. Let us look for a well. मैंने थकन से हाथ हिलाया। I made a gesture of weariness. इतने बड़े रेगिस्तान में बगैर किसी निशान के यूं ही कुआं मिलता है, ढूंढता है, बेवकूफी है। It is absurd to look for a well at random in the immensity of the desert. लेकिन फिर भी हमने चलना शुरू कर दिया। But nevertheless we started walking. जब हम खामोशी से कई घंटों तक चलते रहे तो अंधेरा छा गया और सितारे निकलने लगे। When we had trudged along for several hours in silence, the darkness fell and the stars began to come out. प्यास की वजह से मुझे हल्का सा बुखार हो रहा था और मैं उन्हें ऐसे देख रहा था जैसे ख्वाब में हो। Thirst had made me a little feverish and I looked at them as I were in a dream. छोटी शहजादी के आखिरी अल्फाज घूम फिर कर मेरी याद में वापस आए। The little prince's last words came reeling back into my memory. क्या तुम्हें भी प्यास लगी है? मैंने पूछा। Then you're thirsty too? I demanded. लेकिन उसने मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। But he did not reply to my question. उसने मुझसे कहा, He merely said to me, पानी दिल के लिए भी अच्छा हो सकता है। Water may also be good for the heart. मैं ये जवाब नहीं समझ सका, लेकिन मैंने कुछ कहा नहीं। I did not understand this answer, but I said nothing. मैं अच्छी तरह जानता था कि उससे उल्टे सीधे सवाल पूछना मुमकिन नहीं है। I knew very well that it was impossible to cross-examine him. वो थक गया था। He was tired. वो बैठ गया। He sat down. मैं उसके पास बैठ गया। He sat down beside him. I sat down beside him. और थोड़ी देर की खामोशी के बाद वो दोबारा बोला। And after a little silence, he spoke again. सितारे खूबसूरत हैं इस फूल की वजह से जो यहाँ से नजर नहीं आता। The stars are beautiful because of a flower that cannot be seen. मैंने जवाब दिया, हाँ ये सच है। I replied, yes, that is so. और कुछ और के बगैर मैं रात के उन टीलों को देखा जो चांदनी रात में हमारे सामने फैले हुए थे। And without saying anything more, I looked across the ridges of sand that were stretched out before us in the moonlight. रेगिस्तान खूबसूरत है, छोटे शहजादे ने आगे से कहा। The desert is beautiful, the little prince added. और ये सच था, and that was true. मुझे हमेशा से रेगिस्तान से मोहब्बत रही है। I have always loved the desert. इंसान रेगिस्तान के रेत के टीले पर बैठता है, कुछ नजर नहीं आता, कुछ सुनाई नहीं देता,
One sits down on a desert sand dune, sees nothing, hears nothing. फिर भी उसे खामोशी के अंदर कुछ धड़कता और चमकता है. Yet through the silence something throbs and gleams. जो चीज़ रेगिस्तान को खूबसूरत बनाती है छोटे शहजादे ने कहा वो ये है कि ये अपने अंदर कहीं एक कुआं छुपाए हुए है. What makes the desert beautiful, said the little prince, is that somewhere it hides a well. वो रेत की इस जादुई चमक की अचानक समझ आने पर मैं हैरान रह गया. I was astonished by a sudden understanding of that mysterious radiation of the sands. जब मैं छोटा लड़का था तो एक पुराने घर में रहता था और पुरानी कहानियों के मुताबिक वहाँ कोई खजाना छुपा था. When I was a little boy, I lived in an old house, and legend told us that a treasure was buried there. सच्ची बात यह है कि इसे ढूंढना कभी कोई हल नहीं जानता था. शायद किसी ने उसे ढूंढा भी ना था. To be sure, no one had ever known how to find it. Perhaps no one had ever even looked for it. लेकिन इस बात ने इस घर पर एक जादू से कर दिया था. But it cast an enchantment over the house. मेरा घर अपने दिल की गहराइयों में एक राज छुपाए हुए था. My home was hiding a secret in the depths of its heart. हाँ, मैंने छोटे शहजादे से कहा, घर, सितारे, रेगिस्तान, जो चीज़ इन्हें खूबसूरत बनाती है वो ऐसी है जो आंखों से नजर नहीं आती. Yes, I said to the little prince, the house, the stars, the desert, what gives them their beauty is something that is invisible. मुझे खुशी है, उसने कहा, तो मेरी लोमड़ी की बात से मुत्तफिक हो. I'm glad, he said, that you agree with my fox. जैसे छोटे शहजादे को नींद आ गई, मैंने उसे अपनी गोद में उठाया, दोबारा चल दिया. As the little prince dropped off to sleep, I took him in my arms and set out walking once more. मैं दिल से बहुत ज़्यादा जज्बाती और पिघल सा गया था. I felt deeply moved and stirred. मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं कोई बहुत ही नाजुक खजाना उठाए जा रहा हूँ. I seemed to me that I was carrying very fragile treasure. यहाँ तक मुझे लगा पूरी जमीन पर इससे ज़्यादा नाजुक चीज़ कोई और है ही नहीं. It seemed to me even that there was nothing more fragile on all earth. चांद की रोशनी में मैंने इसकी पीली पेशानी, इसकी बंद आंखें और हवा में हिलते हुए इसके बालों को देखा और अपने दिल में कहा, मैं यहाँ जो कुछ भी देख रहा हूँ वो सिर्फ एक बैरूनी खौल है. In the moonlight, I looked at his pale forehead, his closed eyes, his locks of hair that trembled in the wind, and I said to myself, what I see here is nothing but a shell. वो जो सबसे अहम चीज है वो तो नजर ही नहीं आती. What is most important is invisible. जैसी हल्की सी मुस्कुराहट के साथ इसके होंठ खुले, मैंने दिल में दोबारा कहा, यहाँ सोए हुए इस छोटे से शहजादे की जो बात मेरे दिल को इतनी गहराई से छूती है वो एक फूल के लिए इसकी सच्ची मोहब्बत है. एक ऐसा गुलाब का चेहरा जो उसके पौधों, जो उसके पूरे वजूद में किसी लैम्प की तरह चमक रहा है, चाहे वो सो ही क्यों न रहा हो. As his lips opened slightly with the suspicion of a half smile, I said to myself again, what moves me so deeply about this little prince who is sleeping here is his loyalty to a flower, the image of a rose that shines through his whole being like the flame of a lamp, even when he is asleep. और मुझे वो पहले से भी ज्यादा नाजुक महसूस हुआ. And I felt him to be more fragile still. मुझे इसे बचाने की जरूरत महसूस हुई जैसे वो खुद एक चिराग की लौ हो जो हवा के छोटे से झोंके से बुझ सकती हो. I felt the need of protecting him as if he himself were a flame that might be extinguished by a little puff of wind. और इसी तरह आगे चलते चलते सुबह सवेरे मुझे कुआं मिल गया. And as I walked on, so I found the well at daybreak. Now, सबसे अहम लाइन और the most important line and reflection lesson, जो चीज़ रेगिस्तान को खूबसूरत बनाती है, छोटे शहजादे ने कहा, वो ये है कि यह अपने अंदर कहीं एक कुआं छुपाए हुए है. What makes the desert beautiful, said the little prince, is that somewhere it hides a well. जिंदगी की सबसे खूबसूरत और अहम चीजें जैसे मोहब्बत, वफादारी और उम्मीद हमारी आंखों से बिल्कुल छुपी होती हैं. जिंदगी के मुश्किल और खुशतरीन हालात में
भी बिल्कुल एक रेगिस्तान की तरह अच्छाई और खूबसूरती है, कोई ना कोई छुपा हुआ चश्मा हमेशा मौजूद रहता है। बशर्तिया ये बशर ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत अहम चीज़ें जैसे मोहब्बत, वफ़ादारी और उम्मीद हमारी आँखों से बिल्कुल छुपी होती हैं। ज़िंदगी की मुश्किल और खुशतरीन हालात में भी बिल्कुल एक रेगिस्तान की तरह अच्छाई और खूबसूरती का कोई ना कोई छुपा हुआ चश्मा हमेशा मौजूद होता है, बशर्तिया हम सच्चे दिल के साथ आगे बढ़ते रहें। The most beautiful and important things in life, like love, loyalty, and hope, are completely invisible to our eyes. Even in the hardest and driest times of life, like a desert, there's always a hidden source of goodness and beauty waiting to be found if we keep moving forward with a pure heart. Ta-da, the end. Khatam shod.